पिछले दिनों मैंने एक वीडियो बनाया था, उसका नाम था बेसिक कंसेप्ट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। उसमें मैंने इलेक्ट्रॉनिक के प्रारंभिक जानकारी दिया था आपको। आज का मेरा मकसद है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक के बारे में बताना। तो आज हम डिजिटल के बारे में बताने जा रहे हैं। एक्चुअली डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक बहुत विचित्र सब्जेक्ट है। जब कोई आदमी पहली बार इस क्षेत्र में आता है, डिजिटल के बारे में जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करता है, तो इसके टर्म्स एंड आइडियाज जो इसमें इस्तेमाल हो गए हैं, शब्दावली और विचारों का जो संकलन है इसके अंदर, उसको देखते ही हर आदमी कंफ्यूज हो जाता है। उसको समझ में नहीं आता है कि सब क्या है। तो आज हम खास करके वही जो टर्म हैं और जो विचार हैं, आइडियाज हैं, जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक में इस्तेमाल होते हैं, उसी से रिलेटेड बात करेंगे और सारे कन्फ्यूजन को मिटाने की कोशिश करेंगे। जरा यहाँ पर देखिए, पहले थोड़ा सा हम रिपीट कर देते हैं इलेक्ट्रॉनिक के डिफिनेशन को। पहले इसको देख लीजिए। कंसेप्ट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स, उसमें मैंने इलेक्ट्रॉनिक के बेसिक कंसेप्ट के बारे में बनाया था। आज डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक के बारे में बताने जा रहा हूँ। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक वास्तव में वैसे शब्दावली और विचारों का संकलन है जो इलेक्ट्रॉनिक का अभिन्न अंग होते हुए भी उससे बिल्कुल अलग है। इसमें जिन शब्दों और विचारों का उल्लेख किया गया है, उसे जब कोई व्यक्ति पहली बार देखता है तो पूर्ण रूप से आश्चर्यचकित और कन्फ्यूज हो जाता है। तो आज हम उसी आश्चर्य और कन्फ्यूजन को दूर करेंगे तथा साफ साफ बताएंगे कि वे शब्द और आइडिया क्या हैं तथा कैसे वे डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक के अभिन्न अंग बन गए हैं। थोड़ा सा लेकिन रिपीट कर दें उसके पहले कि इलेक्ट्रॉनिक क्या होता है। यहाँ पर है, इन द ब्रॉडेस्ट सेंस इलेक्ट्रॉनिक इज कंसर्न विथ फिजिकली मैनिपुलेटिंग टू प्रोड्यूस एन एब्स्ट्रैक्ट क्वांटिटी। इसका मतलब है कि जब मनुष्य किसी उपकरण पर काम करता है, फिजिकली मैनिपुलेटिंग माने किसी उस उपकरण पर जब काम करता है तो एब्स्ट्रैक्ट क्वांटिटी उत्पन्न होता है, जिसे हम सिग्नल भी कह सकते हैं, चाहे इन्फॉर्मेशन भी यहाँ कह सकते हैं। दिस रेदर इंजीनियस फीट इज डन बाय यूजिंग करेंट और वोल्टेज चेंजेज टू रिप्रेजेंट द इंफॉर्मेशन। ये काम होता कैसे है? रेदर इंजीनियस, यह बारीक काम कैसे होता है? तो उसका लिखा है कि यूजिंग करेंट और वोल्टेज चेंजेज, करेंट और वोल्टेज में परिवर्तन लाया जाता है और जो परिवर्तन उसमें होते हैं वही सूचना को अर्थात इन्फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करता है। और ये जो रिप्रेजेंटेशन होता है वो हमेशा इनकोडिंग फॉर्म में होता है, ऑफन इन इनकोडेड फॉर्म। डायरेक्ट करंट और वोल्टेज के रूप में नहीं रहता है, वो जो है इनकोडिंग हो जाता है उसका। द करंट और वोल्टेज चेंजेज आर गिवन द जनरल लेवल ऑफ सिग्नल, मतलब उसमें जो वेरिएशन होते हैं कोडिंग के बाद जो परिवर्तन उसमें होते हैं उसको सिग्नल का लेवल कहते हैं। इलेक्ट्रिकल सिग्नल के रूप में इन्फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करने अथवा मशीनों को फिजिकली मैनिपुलेट करने के दो भिन्न तरीके हैं। मतलब हम इन्फॉर्मेशन जो उत्पन्न करते हैं, चाहे करंट और वोल्टेज में जो वेरिएशन उत्पन्न कराते हैं, उसका दो तरीका है वोल्टेज को वेरी कराने का। पहला तरीका देखिए, लिखा है वन वे इज टू मेक एन इलेक्ट्रिकल करेंट और वोल्टेज टू वेरी कंटिन्यूसली। वन वे माने पहला तरीका क्या है कि इलेक्ट्रिकल करेंट और वोल्टेज को कंटिन्यूसली लगातार वेरी कराते रहते हैं। कभी 8, कभी 10, कभी 12, कभी 5, कभी इस तरह से लगातार वेरी कराते रहते हैं। तो ये प्रोसेस हुआ आपका पहला तरीका करेंट और वोल्टेज को वेरी कराने का। ये जो चित्र आप देख रहे हैं, इस चित्र में एक टेलीफोन का कार्य प्रणाली को समझाया गया है। एक्चुअली ये टेलीफोन का सिस्टम है।
इसमें इसका नाम है डायफ्राम। ये रेड कलर का जो देख रहे हैं इसका नाम डायफ्राम है, यहाँ डायफ्राम लिखा हुआ है। और डायफ्राम के सामने वाला भाग जो है वो बोलने के लिए है, माइक्रोफोन उसको कहते हैं। और यहाँ ईयर पीस है, ईयरफोन इसको कहते हैं, ये कान में लगाया जाता है, ये बैटरी है। डायफ्राम के सामने जब बोलते हैं तो ध्वनि के टकराव से डायफ्राम में कंपन उत्पन्न होता है और डायफ्राम चुंबकीय क्षेत्र में होने के कारण वोल्टेज उत्पन्न करता है। मतलब डायफ्राम के कॉइल में वोल्टेज उत्पन्न हो जाता है जो ध्वनि के अनुसार वेरी करता है। यहाँ पर ये मेन पॉइंट है, ये वाला, इस पर ध्यान देने की बात है कि डायफ्राम चुंबकीय क्षेत्र में रहता है और वोल्टेज उत्पन्न करता है। तो वोल्टेज जो उत्पन्न हुआ डायफ्राम में वो ध्वनि के अनुसार वेरी करता है। मतलब ध्वनि ज़्यादा है, ध्वनि अगर तेज है तो वोल्टेज ज़्यादा उत्पन्न होगा, ध्वनि अगर कम है तो वोल्टेज कम उत्पन्न होगा, ध्वनि अगर बंद है, आवाज़ नहीं है तो वोल्टेज 0 हो जाता है। ये इसका मतलब हुआ, ध्वनि के अनुसार वेरी करता है। दूसरे शब्दों में माइक्रोफोन के से निकला हुआ इन्फॉर्मेशन ध्वनि का ओरिजिनल कॉपी है। मतलब जो बोली है ना वो करंट के रूप में ट्रांसलेट एक तरह से हो जाता है। इसे ओरिजिनल इन्फॉर्मेशन का इलेक्ट्रिकल एनालॉगी कहते हैं। मतलब करंट के रूप में, इलेक्ट्रिकल रूप में जो चेंज हो गया है आपका बोली, उसको इलेक्ट्रिकल एनालॉगी कहते हैं। इस टेक्नोलॉजी को एनालॉगी कहा जाता है। परंपरागत रेडियो तथा टेलीविज़न, ब्रॉडकास्टिंग तथा साउंड रिकॉर्डिंग इसके उदाहरण हैं। मतलब 2 गो इसमें दिया है, एक है रेडियो टेलीविज़न और दूसरा है साउंड का रिकॉर्डिंग, मतलब टेप रिकॉर्डर उसको कह सकते हैं। तो ये दोनों में इसका एग्जाम्पल हो गया। साउंड रिकॉर्डिंग में क्या होता है कि आप तेज़ बोलिएगा तो ज़्यादा वोल्टेज उसमें बनेगा, कम बोलेंगे तो कम वोल्टेज बनेगा, और इस तरह से मैग्नेटिक टेप पर वो रिकॉर्ड होता चला जाता है। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका यहाँ लिखा है अनदर वे। इस विधि में इलेक्ट्रिकल करंट और वोल्टेज को कंटिन्यूअसली वेरी कराने के बजाय इन्फॉर्मेशन का इनकोडिंग करना होता है तथा उसे व्हीकल अथवा ट्रेन को तरह यूज करता है। मतलब जो सूचना है, हमारी बोली है, इन्फॉर्मेशन है, उसका इनकोडिंग होता है और वो सिग्नल के रूप में, छोटे छोटे सिग्नल के रूप में लगातार एक लाइन में सीरीज में होते हैं, जैसे देखने में लगता है वो ट्रेन हो। यही इनकोडेड फॉर्म सूचनाओं को आगे तक ले जाता है। यहाँ पर इसको गौर से ज़रा देखिए समझने के लिए। ये चित्र है, यहाँ लिखा है टेलीग्राफ की कार्य प्रणाली। ये टेलीग्राफ, यहाँ लिखा हुआ है दी टेलीग्राफ। मतलब ये जो सर्किट है टेलीग्राफ के कार्य प्रणाली को, मतलब डिजिटल को समझाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कंडक्टर, मतलब ये अंदर का पॉइंट ही कंडक्टर है, और ये जो देख रहे हैं ये इंसुलेटर है, इसमें करंट प्रवाहित नहीं होगा, और ये बैटरी है। तो जब हम इसको प्रेस करते हैं, दबाते हैं इसको जब दबाएंगे तो बैटरी से जो करंट है वो ऐसे हो करके, यहाँ से ऐसे हो करके आपके बूजर में आएगा और बूजर आवाज़ करेगा, खट ऐसे बोलेगा। तो जब इसको दाबेंगे तब दाबते हैं फिर छोड़ देते हैं, दाबते हैं फिर छोड़ देते हैं, तब दाबेंगे तो ये आवाज़ करेगा, छोड़ देंगे तो ये बंद हो जाएगा। इसमें एक की होता है जिसे दबाने के बाद सर्किट ऑन होता है तथा बूजर में धारा प्रवाहित होने पर खट की ध्वनि आती है। दूसरी बार दबाने के बाद कुछ देर तक अंगुली को की पर रखे रहते हैं। मतलब 2 तरीका हुआ, एक तरीका है कि इसे पट से दबा के छोड़ दीजिए, दूसरा तरीका है थोड़ी देर तक उसको रखे रहिए। थोड़ा देर तक रखे रहेंगे तो देर तक कुछ हैं की आवाज़ उत्पन्न करते रहेगा। तो इस तरह से 2 बातें हो गई। जो आपका सिग्नल आउटपुट में मिला, जो रिकॉर्डिंग हुआ, वो 2 तरह का होता है। एक है शॉर्ट पीरियड के लिए, इस ध्वनि को डॉट के नाम से जाना जाता है। दूसरा है लॉन्ग पीरियड के लिए, इसे डैश के नाम से जाना जाता है। शॉर्ट पीरियड का मतलब ऐसे टप से मार के छोड़ दिया तो हो गया शॉर्ट पीरियड, और थोड़ी देर तक अंगुली को जब की पर रखते हैं तो हो गया लॉन्ग पीरियड। तो शॉर्ट पीरियड से जो सिग्नल उत्पन्न होता है उसे डॉट कहते हैं, लॉन्ग पीरियड में जो उत्पन्न होता है उसे डैश कहते हैं।
निष्कर्ष रूप में कहें तो कोई भी स्टेटमेंट डैश और डॉट के फॉर्म में लिखा जाता है। इसे सिर्फ ट्रेंड आदमी समझ सकता है। पब्लिक को देने के पहले इंग्लिश या किसी भी भाषा में ट्रांसलेट करना होता है। मतलब कहना ये है कि डैश और डॉट के रूप में जो रिकॉर्डिंग होता है, डैश और डॉट के रूप में जो रिकॉर्डिंग होता है उसे आम आदमी समझ नहीं सकता, केवल टेक्नीशियन समझ सकता है, ऑपरेटर समझ सकता है। आम आदमी के पास भेजने के पहले उसे इंग्लिश में या किसी भी भारतीय भाषा में या किसी भी अन्य देशों के लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना होता है। जिस तरह का क्षेत्र है, जिस व्यक्ति को देना होता है, वो कौन सा भाषा का जानकार है, उसी भाषा में उस डैश और डॉट वाला सिस्टम को ट्रांसलेट करके देना होता है, तब व्यक्ति उसको पढ़ेगा। जय हिंद।